क्या आप जानते हैं कि जब एसी नहीं हुआ करता था तब ट्रेन ठंडी कैसे रहती थी? गर्मी के मौसम में एसी कोच के बिना सफर करना बहुत ही मुश्किल होता है। लेकिन चलिए जानते हैं कि जब एसी नहीं था तब ट्रेनों को ठंडा कैसे रखा जाता था। उस वक्त ट्रेनों को ठंडा रखने के लिए बर्फ की सिल्लियां यूज होती थी। उस दौर में एयर कंडीशनिंग के लिए बर्फ के ब्लॉक को बोगी के नीचे बने सीलबंद पात्र में भरा जाता था। फिर बैटरी से चलने वाला ब्लोअर लगातार इन सिल्लियों में हवा फेंकता था। फिर ठंडी हवा वेंट के माध्यम से ट्रेन के अंदर आती थी। लेकिन बर्फ की मदद से ट्रेन को ठंडा रखना इतना आसान भी नहीं था। ट्रेन को बार बार रोककर बर्फ के ब्लॉकों को भरा जाता था। पहली एसी ट्रेन को फ्रंटियर मेल के नाम से जाना जाता है। ये BB&CI कंपनी द्वारा चलाई गई।